हेलो फ्रेंड्स, तो ये देखो 2 दिन बाद की वीडियो है मैंने बनाई थी। ये अपने बच्चों को खाना खिलाने के लिए आती है दिन में। और इसका देखो, मैंने इसकी चोंच में देख रही थी 2-3 दिन से कि भाई ये तो खाना ही नहीं खिलाती अपने बच्चों को, तो कैसे बड़े होंगे। तो मैंने देखा कि ये ना अपने मुँह है के अंदर ही कुछ खा के आती है, बाद में उसको बाहर निकाल के चोंच से और दोनों बच्चों को खिलाती है। देखो दोनों बच्चे ना इसकी चोंच के अंदर दोनों साइड अपनी जो चोंच होती है वो घुसा लेते हैं और ये खिलाती है इसे इसको कर करके। तो देखो कितने अच्छे से इनको खाना खिला रही है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक करना, कमेंट करना और फॉलो करना मत भूलना, ताकि मैं आपको ऐसी प्यारी प्यारी वीडियो और ला पाऊँ। और मेरा सपोर्ट करना। प्यारे से बच्चे आपको अच्छे लगे